कुछ लोगों की टेंडेंसी होती है कि उन्हें बहुत ज़्यादा कफ बनता है। एक्यूप्रेशर के अनुसार स्प्लीन यांग डेफिशिएंसी इसका कारण हो सकता है। SP9 के नाम से एक पॉइंट है हमारी मिडिल फिंगर में टुवार्ड्स इंडेक्स फिंगर, ये जो हमारा जॉइंट है इससे ज़रा सा ऊपर, इस पॉइंट पर हम 2 से 3 बार सॉफ्ट और डीप प्रेशर दें और यहाँ पर बियोल मैग्नेट का वाइट वाला पार्ट स्किन पर टच करा दें। ट्रीटमेंट 8 से 10 घंटे के लिए देना है और ये पॉइंट दोनों हाथों में है, लेफ्ट में भी और राइट में भी। अगर आपको ये मैग्नेट्स चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट पर जाकर ऑर्डर कर सकते हैं, जो कि divinecareofficial.com के नाम से है।